बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ हकीम मोहम्मद अखलाक अलखैरी मुबशर दवाखाना रावलपिंडी से आज फिर आपकी खिदमत में मौसम के एतबार को, मौसम को मद्देनज़र रखते हुए एक ऐसा नुस्खा लेके आया हूँ जो ख़वातीन व हज़रात की ज़रूरत है, जो हर घर की ज़रूरत है। बिलखुसूस इस वक्त सर्दियों का मौसम है, सर्दी बड़ी शिद्दत के साथ पड़ रही है और बारिश न होने की वजह से भी मर्ज़ बढ़ते जा रहे हैं और लोग बहुत सारे इस मर्ज़ का शिकार हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर नज़ला जो पानी की तरह बह रहा है, लोग महफ़िल में बैठने के काबिल नहीं है, मजलिस में बैठने के काबिल नहीं है और उन्हें छींकें आती है, नज़ला है, ज़ुकाम हो गया है। तो इंशाअल्लाह ताला मौसम के एतबार से ये तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि हर बंदा इस मर्ज़ का शिकार है या होता रहता है। जनाब, नज़ला पुराने से पुराना है या नया है, छींकें आ रही हैं, पानी की तरह नज़ला बह रहा है और ज़ुकाम हो चुका है, तो एक मुख्तसर बिल्कुल आसान तरीन नुस्खा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मैं जितने भी नुस्खे आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ ये मेरे असातिज़ा किराम के हैं। अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो फिर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, ये आपका हक बनता है। आपका एक शेयर किसी भी परेशान इंसान के काम आ जाए तो आप भी मेरे इस कार खैर में शामिल हो जाएंगे। जनाब सुनिए, नुस्खा बहुत आसान है। मैं लंबा चौड़ा जैसे कि अर्ज़ किया नुस्खा नहीं देता हूँ, चंद चीज़ें सिर्फ जोज़ मासल स्या जिसे कहते हैं दतूरा स्या 80 ग्राम। कितना? 80 ग्राम दतूरा स्या या जोज़ मासल स्या 80 ग्राम, दारचीनी 40 ग्राम, सुंड 40 ग्राम, अजवाइन खुरासानी 40 ग्राम, फिलफिल स्या 40 ग्राम और गूंद बबूल 20 ग्राम, लौंग 10 ग्राम। ये चीज़ें आपको हर पंसार से मिलेंगी, आसान से आसान। इनको क्या करना है, आपने लेना है, बारीक पीसना है। सबको इकट्ठा आप पीस सकते हैं, लेकिन जब आप छानेंगे तो इसमें से छान आप बाहर नहीं फेंकेंगे, जो बचता जाएगा उसका पीसते जाएंगे, सारा नुस्खा यकजान हो जाए। अब इसे आप 250 मिलीग्राम कप्सूल में इसे भरेंगे। 250 मिलीग्राम कप्सूल में डालने के बाद आप एक कप्सूल सुबह और एक कप्सूल शाम। पुराने से पुराना नज़ला है, बह रहा है, जो किसी दवाई से नहीं रुक रहा, इंशाअल्लाह ताला इसकी पहली खुराकों से आफाका होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर शदीद मर्ज़ है तो आप इसे 3 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबह शाम पानी के साथ एक एक कप्सूल। और अगर शदीद तकलीफ़ है तो 3 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ये इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह ताला आपके दिल से मेरे लिए दुआ निकलेगी। लेकिन इसके साथ मैं ये अर्ज़ करूँ कि आपको ये मर्ज़ या दुनिया का कोई भी मर्ज़ है, पोशीदा और पेचीदा इमराज का इलाज अल्हम्दुलिल्लाह मुबशर दवाखाना रावलपिंडी में दस्तयाब है। आप मुल्क पाकिस्तान के किसी भी कोने में या दुनिया के किसी भी मुल्क में मेडिसिन आप तक पहुँचाई जा सकती है। अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती के साथ दराज़ी उम्र अता फरमाए। आपकी खिदमत में हम्मतन मसरूफ़ अमल हकीम मोहम्मद अखलाक मुबशर दवाखाना रावलपिंडी से मुझे दीजिएगा इजाज़त। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।